अस्सलाम वालेकुम। आज कल की बल्कि बात है कि रात को ना एक फेसबुक पे पोस्ट थी कि जिसमें एक डॉग था, बेचारा लागर सा कमज़ोर सा कुत्ता था, जिसको लाहौर कज़ाफ़ी स्टेडियम के इर्द गिर्द देखा गया और उसको दोबारा ढूंढने की कोशिश की गई और उस पर पोस्ट में लिखा था कि अगर किसी को मिले तो वो ज़रूर बताए। तो मैंने उसी में कमेंट किया था कि हाँ जी, मैं उसको कल ढूंढूंगा। तो अभी मैं ढूंढने उसको आया हूँ, तो आप भी मेरे साथ आएँ, देखें, ठीक है। और उम्मीद है कि मुझे वो मिल जाएगा और जो फेसबुक पोस्ट पे जिन्होंने नंबर दिया था मैं उस पर कॉन्टैक्ट करूँगा और बताऊँगा। और जो फेसबुक की पोस्ट थी उसका भी मैं ये पिक्चर भी मैं इधर लगाता हूँ तो वो नज़र आ जाएगी आपको। चले मेरे साथ आएँ, देखते हैं।